Welcome to Santosh Vlogs 21. हे गाइस नमस्ते श्योर वेलकम बैक टू माय चैनल लेकिन संतोष ब्लॉग्स 21। सो गाइस आज बहुत ही दिनों के बाद फिर से मैं अभी तो घर में ही हूँ फिलहाल। अभी अभी मैं घर में ही हूँ, लेकिन गाइस कुछ ऐसा भी क्या बताऊँ गाइस, टाइम ही नहीं मिलता है वीडियो बनाने के लिए, ठीक है। और मैं भी सोच रहा हूँ बाहर चले जाऊँ, क्योंकि घर में बैठ के ना गाइस कुछ हो नहीं रहा। आप लोग के लिए भी कुछ नहीं हो रहा है, मेरे लिए भी कुछ नहीं हो रहा है, तो कुछ करने के लिए मुझे बाहर जाना ही पड़ेगा गाइस। 100% मुझे लग रहा है अभी, ठीक है। सो गाइस आज आज एक बात बता दूं, आप लोग हमेशा बोलते हैं कि मतलब मैंने कुछ कमेंट देखे थे कि आवाज़ सही से नहीं आ रहा है, आवाज़ सही से नहीं आ रहा है। तो गाइस मैं आज बता दूं आप लोगों को, मैंने एक माइक लिया है गाइस, जो कि ज़्यादा दाम का तो मतलब प्राइस का तो नहीं है, यही 200 का है, कुछ ज़्यादा वाला तो नहीं है गाइस। लेकिन गाइस हो सकता है आज के बाद थोड़ा बहुत अच्छा से ही आएगा, ठीक है। और हाँ गाइस यहाँ पे है वो, मैंने अनबॉक्सिंग भी नहीं किया क्योंकि ये कल मैंने रिसीव किया है, तो अभी भी है यहाँ पे। तो अभी इसको मैं ओपन करता हूँ, देखते हैं कैसा है। और जो अभी सुन रहे हैं आप लोग आवाज़, ये जो सुन रहे हैं ये तो अभी अभी फ़ोन की माइक से हो रहा है, ठीक है। थोड़ी देर बाद मैं इससे भी करूँगा, मैं कैसा होगा देखते हैं गाइस। अभी अभी तो आप लोग फ़ोन के माइक से ही सुन रहे हैं। सो गाइस और बातों बातों में ये भी बोलूँगा कि गाइस मैं फिर से कुछ पब्लिक के कुछ करूँगा गाइस। ले ऐसा है गाइस, मैंने बस ऐसे ही खोल दिया ये, ठीक है। ये जो नॉर्मल तरीके से मैंने खोल दिया, कुछ इसका वीडियो वगैरह बनाना नहीं है, ऐसे ही खोल दिया मैंने। तो गाइस देखते हैं अभी इससे क्या होता है, ठीक है। ला कैसा अनबॉक्सिंग किया मैं, फर्स्ट टाइम होगा शायद मैं ऐसा वाला अनबॉक्सिंग कर रहा हूँ। सो गाइस इतना लंबा ये सही है ना। बाप रे ये भी हार्ड है गाइस, ये बहुत ही हार्ड है गाइस। बस इतना हुआ तो हो गया ना। देखते गाइस अभी इससे आवाज कैसा आता है, ठीक है। कुछ दिखने में तो गाइस इस तरह का है, ठीक है। देखिए इस ऐसा है, देखते अभी इससे आवाज कैसा आता है गाइस। आप लोग जो अभी तक तो आप फोन की या फोन की माइक से ही सुन रहे, अभी इससे सुनाऊंगा, ठीक है। इतना लंबा है, हो जाएगा इससे, मेरा काम हो जाएगा। देखते गाइस। सो गाइस अभी इस माइक से हो रहा है, ठीक है। अभी कैसा आ रहा है आवाज, सही आ रहा है ना गाइस। मुझे भी नहीं पता कैसा आ रहा है, अभी देखना पड़ेगा, चेक करना पड़ेगा कि कैसा आ रहा है फोन की आवाज, और इससे कैसा आवाज आ रहा है देखना पड़ेगा गाइस। मुझे भी पता नहीं है कैसा आ रहा है, ठीक है। तो गाइस आज मैं सोच रहा हूँ कि आज मौसम भी बहुत ही अच्छा है, ठीक है। मौसम भी बहुत अच्छा है, सोच रहा हूँ कि पब्लिक के साथ कुछ कर लूँ। देखते हैं गाइस क्या होगा। अभी टाइम मिलेगा, शायद टाइम मिलेगा नहीं मिलेगा पता नहीं, देखते हैं गाइस। तो गाइस मैं थोड़ा बहुत चेक कर लेता हूँ इसका साउंड और उसका साउंड, ठीक है। मुझे इससे क्या हुआ पता है गाइस, मतलब जो फ़ोन का माइक था उससे मतलब वॉल्यूम ज़्यादा ही था गाइस, लेकिन इससे ना क्लियर आ रहा है, मुझे लगा इससे क्लियर आ रहा है। और वो जो था उससे बाहर का भी साउंड आ रहा है, इससे क्लियर हुआ, मुझे यही लगा डिफरेंट। आप लोग को कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइएगा गाइस, ठीक है। और हाँ गाइस एक बात पता है आज रात को क्या हुआ गाइस, आज मेरा जो पप्पी था ना गाइस, कुत्ता था ना मेरा पप्पी, उसको बाघ ले गया रात को ऐसे ही 10 नहीं पौने 11 बजे उसको बाघ ले गया घर में ही आके। इतना अच्छा नहीं लग रहा है गाइस, इतना छोटा सा था ना वो, बड़ा हुआ था। अब मैंने फोटो भी पोस्ट की है, और तो आप लोग देख रहे होंगे कि कितना छोटा था पप्पी और कितना बड़ा हुआ है तो हुआ था, लेकिन उसको आज रात उठा के ले गया बाघ। सो गाइस अच्छा नहीं लग रहा है, मतलब कि वो तो अच्छा खेलता था वो मेरे साथ, अभी तो वो भी नहीं है। तो वैसे मैं कुछ बताना चाहता हूँ कि, लेकिन ये नेपाली में या हिंदी में बताऊँ समझ में नहीं आ रहा है, शायद मैं नेपाली में बता देता हूँ गाइस, ठीक है। आप लोग को नहीं नहीं हिंदी में बोल देता हूँ गाइस, क्योंकि आप लोगों को भी दिक्कत नहीं होगा समझने में, ठीक है, जो भी हिंदी व्यूअर्स है। सो गाइस मैं एक जो पोर्टर होता है ना गाइस, वो के आर्मी के साथ जाता है,
और 6 महीने के लिए जाता है गाइस, ठीक है। और हमारा गांव से भैया गए दो, एक दोस्त और एक भैया जा रहे हैं, क्योंकि मैं नहीं जा रहा हूँ अभी, क्योंकि गाइस जो 6 महीने तक ना वहाँ पे कुछ भी होगा नहीं मेरा यूट्यूब के लिए, और मैं यूट्यूब पे वीडियो भी नहीं डाल पाऊंगा, मैं वीडियो कर भी नहीं पाऊंगा वहाँ पे। और तो यही वजह से गाइस वहाँ पे, लेकिन सैलरी अच्छा अच्छा होता है गाइस, 28 से 30 हज़ार मिलता है महीने में। और मेरे YouTube के कारण से मैं नहीं जा रहा वहाँ पे, ठीक है। मैं फ़ोन नहीं चला पाऊँगा, कोई बात नहीं, उसके लिए मुझे कोई भी दिक्कत नहीं है गाइस। लेकिन मैं YouTube में वीडियो अपलोड नहीं कर पाऊँगा 6 महीने तक गाइस। अभी तो मैं बस 3 से 4 महीना हो रहा है मेरा जो वीडियो में मतलब YouTube चैनल क्रिएट किया हूँ, चैनल चला रहा हूँ, 3 से 4 महीने हो रहा है गाइस। 3 से 4 महीने में 300 सब्सक्राइब है, उतना ज़्यादा नहीं है गाइस, क्योंकि मेरा शायद ज़्यादा सब्सक्राइब होता, क्योंकि मैं कुछ कंटेंट क्रिएट नहीं कर पा रहा हूँ, है ना। डेली का डेली मैं मतलब वीडियो नहीं डाल पाता हूँ, इसीलिए भी हो सकता है। लेकिन मैं बाहर चला जाऊँगा ना गाइस, तो डेली का डेली मैं ब्लॉग अपलोड कर सकता हूँ, क्योंकि वहाँ पे एक टाइम होता है गाइस, खाने का, बैठने का, सोने का, काम करने का, सब टाइम होता है, घूमने का टाइम होता है। तो यहाँ पे घर में ऐसा होता है ना गाइस, कुछ टाइम नहीं है, ठीक है। कुछ टाइम नहीं है, कब खाएगा, कब सोएगा, कब उठेगा, कब काम है, क्या काम है, कोई भी फिक्स नहीं है गाइस। इसीलिए मैं वीडियो अपलोड नहीं कर पाता हूँ कंटिन्यूली। तो गाइस मैं सोच रहा हूँ कि बाहर चला जाऊँ, ठीक है। और हाँ गाइस मैं इसीलिए मैं नहीं गया वो पोर्टर में। और गाइस मैं स्पेशली बोलना चाहता हूँ कि मेरे भैया लोग मतलब बोल रहे थे कि भैया लोग चाहते हैं कि मैं सरकारी नौकरी करूँ, है ना। सरकारी नौकरी करूँ और गवर्नमेंट सर्विस गाइस, कुछ भी हो गवर्नमेंट सर्विस करने के लिए बहुत ही ट्राई कर। गाइस मैं अभी तो 20 ईयर्स ओल्ड हो चुका हूँ, अभी भी मैं गवर्नमेंट सर्विस में ट्राई करूँ। अगर ट्राई करने के बाद भी नहीं हुआ तो क्या करूँ गाइस, है ना। अगर नहीं हुआ तो कोई बात नहीं, चलो हुआ तो अच्छा है। अगर नहीं हुआ तो क्या करना है, फिर से यूट्यूब स्टार्ट करना है, नहीं ना। तो गाइस मुझे टाइम वेस्ट नहीं करना है, मैं बाहर चला जाऊंगा कैसे भी करके, कुछ महीने तक, कुछ साल तक मैं काम करूंगा अच्छे से, जब तक मेरा यूट्यूब अच्छे से नहीं होगा गाइस। और अच्छे से यूट्यूब होना स्टार्ट हुआ तो गाइस मुझे यूट्यूब में ज़्यादा टाइम देना पड़ेगा, ये तो है। सो गाइस मैं यही बताना चाहता हूँ कि भैया लोग को कि मैं अभी गवर्नमेंट सर्विस नहीं करूँगा, मुझे करना नहीं है, मुझे यूट्यूब में ही फोकस करना है। यूट्यूब से भी अच्छा खासा इनकम हो सकता है, ठीक है। सिर्फ गवर्नमेंट सर्विस ही नहीं है। और पापा भी वही बोलते हैं कि भैया भी वही बोलते हैं, तीनों भैया लोग ने भी वही बोला है। और मेरा क्या बोलूँ भाई, सभी ऐसा बोलता है कि गवर्नमेंट सर्विस करो, कुछ अच्छा खासा काम करो। अरे भाई मैं जो कर रहा हूँ वो भी अच्छा खासा ही काम है, ठीक है। अच्छा खासा ही काम है ये भी, लेकिन आप लोग को समझ नहीं आ रहा है, क्योंकि भाई मेरा भैया लोग, पापा लोग ऐसा क्यों बोलते हैं कैसे, पता है, क्योंकि मेरा गाँव में ना मतलब कोई भी ऐसा नहीं हुआ कि ये मतलब यूट्यूब वगैरह से, सोशल मीडिया से कुछ आगे जा रहा है, यूट्यूब से कुछ आगे जो भी किया है, मतलब क्या बताऊँ गाइस, जो भी बाहर मजदूरी करके काम करता है ना गाइस, तो बाहर में भी यही काम मिलता है क्या, सिर्फ मजदूरी नहीं मिलता है गाइस, कोई मतलब कुछ भी करके। लेकिन गाइस मतलब मैं बाहर जाऊंगा तो मैं कुछ अच्छा खासा करूंगा गाइस, आप लोग को देखने के लिए मिल जाएगा गाइस मैं क्या करूंगा लाइफ में, ठीक है। लेकिन मैं ये चाहता हूँ कि मेरा बूढ़े काल में ना, मैं मेरा फ्यूचर में दूसरों का काम करके ही घर में मतलब दूसरों को काम करके बाहर ही रहना और फैमिली को टाइम ना देना, ऐसा नहीं होगा गाइस। मैं अच्छा खासा यूट्यूब में काम करूंगा, मेहनत करूंगा गाइस, ठीक है। आप लोग भी सपोर्ट करते रहना मुझे, अच्छा खासा काम करूंगा गाइस, यही चाहता हूँ मैं। और अगर मेरा यूट्यूब में अच्छा खासा हुआ तो मैं फैमिली के साथ में गाइस टाइम स्पेंड कर पाऊंगा, है कि नहीं। मैं यही सोच रहा हूँ गाइस, लेकिन पापा लोग, मम्मी लोग, भाई लोग, भैया लोग नहीं समझ रहे ये बात को। सो गाइस मिलते हैं अब अगले वीडियो में, क्या होगा। आज सोच रहा हूँ कि कुछ वीडियो करने के लिए चले जाऊंगा, कोई बात नहीं गाइस, अगर जाऊंगा तो आप लोगों को देखने के लिए जरूर मिलेगा, ठीक है। चलो गाइस मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय बाय, तब तक के लिए टेक केयर। आप लोग वीडियो देखते रहेगा और सपोर्ट भी करते रहिएगा, ठीक है। मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय बाय, टेक केयर।